हेलो गाइस, आजकल जो मेरे साथी हैं जो रात को समय सोते समय बहुत ज़्यादा घर्राटे मारते हैं, खाट पर पड़े पड़े घबराते रहते हैं, बेचैनी, उनको अच्छे से नींद नहीं आती और इसका मेन मकसद है उनके सिर में खुश्की। ये सब घर्राटे के लक्षण हैं। और तो ऐसे में वो बहुत ज़्यादा महंगे से महंगे एंटीबायोटिक दवा जो ले रहे हैं, परंतु कोई आराम नहीं मिला। तो मैं आपको बता दूं, आपको दो तेल लाने हैं जो आपको पसारी की दुकान से मिलेंगे। पहला है रोगन जैतून तेल और रोगन बादाम तेल। इन दोनों को मिक्स करके दो दो बूंद अपनी नाक में डालें शाम को सोते समय। तो ये गिनती के दिनों में ये आपकी जड़ पर वार करेगा। और जो भी मेरे साथी इस बार बार घर्राटे समस्या से परेशान है, तो मेरे जो दोस्त इस वीडियो को अपने उन दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं जो इस समस्या से पीड़ित हैं।